हेलो गाइज, मैं हूं अनुज। आप देख रहे हैं अनुज ब्लॉग्स। आज के ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और आज का कुछ ऐसा प्लान तो था नहीं, कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है। तो लेकिन मैं फिर भी मूड बनाया हूँ, कहीं निकलते हैं बाहर, थोड़ा घूम के आते हैं, क्योंकि अभी नाइट में है मुझे जाना ऑफिस। तो उससे पहले कहीं घूम के आते हैं। और कुछ हेलमेट में मैंने चेंजेस किए हैं विंड ब्लास्ट को कम करने के लिए, वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने स्ट्रिप वाले जो चिन माउंट थे उनको निकाल दिया है, और वहाँ पे फिक्स करने वाला चिन माउंट मंगा के मैंने लगा दिया है। तो वो मैं एक बार आपको दिखाता हूँ, और इसमें थोड़ा सा टेस्ट भी हो जाएगा कि विंड नॉइस कम हो रही है कि, तो कुछ तो फ़र्क पड़ेगा ज़रूर। और आगे मैंने एक और ट्रिक सोचा है कि जहाँ से विंड अंदर जा रही है उसको भी रोकने के लिए। तो चलिए मैं आपको एक बार अपना हेलमेट दिखाता हूँ कि जो मैंने अभी चेंजेस किए हैं। तो ये रखा है मेरा हेलमेट अभी। हेलमेट में मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये लगा दिया है हमने एक्शन प्रो का हमने लगा दिया है चिपकने वाला 3M, जिसमें टेप लगा रहता है इसमें। और अभी ये ऐसा हो गया है तो यहाँ से स्ट्रिप नीचे से भी नहीं है, ये पूरा जो है चिन कवर जो है अच्छे से लग गया है। और जो स्ट्रिप यहाँ से गया था, यहाँ से, तो ये वाइजर सही से बंद नहीं हो पा रहा था, तो ये भी अब सही से बंद हो गया पूरा। तो ऊपर से भी विंड नहीं जाएगी। और माइक का प्लेसमेंट देखें तो ये हमने यहाँ पे लगा रखा है माइक का प्लेसमेंट। तो आज और टेस्ट कर लेते हैं कि विंड कितना कम होता है। एक्चुअली क्या है ना, इसमें थोड़ा सा गैप रह जाता है। जब मैंने एक और चीज़ में कर रहा था कि इसको चिपकाने के लिए मैं डबल साइड टेप लगा रहा था, पर ये टेप सही नहीं है, तो ये ऐसे ही पड़ा है। थोड़ा सा यहाँ तक अगर ये चिन कवर होता है यहाँ तक, तो कुछ ज़्यादा ही विंड रुकती। तो इसके लिए मैं एक और इसमें जुगाड़ करने वाला हूँ, वो जुगाड़ होगा आगे। तो जब वो जुगाड़ करूँगा मैं, फिर मैं आपको दिखाऊँगा, उससे काफ़ी हद तक विंड रुक जाएगी। तो अभी के लिए फ़िलहाल थोड़ा सा प्लान मैंने ये बनाया है। छोटा सा प्लान ये है कि अभी यहाँ से निकलेंगे, और स्कूटी काफ़ी दिन से गंदी हो रखी है, काफ़ी गंदी हो गई है, तो उसको थोड़ा सा एक बार धुलवा लेते हैं। और उसके बाद निकलते हैं, थोड़ा सा स्कूटी को खींच के देखते हैं कि विंड ब्लास्ट कितनी हो रही है। तो बने रहिए वीडियो में। और हाँ, अगर अभी तक आप वीडियो देखते हैं, बस सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लोग देखते रहते हैं सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ, सामने एयरपोर्ट दिख रहा होगा। अब मैं निकल रहा हूँ अपनी छत से नीचे चलता हूँ। चलिए इसके नीचे निकलते हैं। चलिए निकलता हूँ। हम निकलते हैं स्कूटी को लेके इसको धुलवाने। मैं हेलमेट का स्ट्रिप लगाना भूल गया, तो यहाँ रुक के लगा रहा हूँ हेलमेट का स्ट्रिप। अब हम बढ़ रहे हैं कानपुर रोड की तरफ। भीड़ ज़्यादा होने से हमने स्कूटी नहीं धुलवाई, और अब हम जा रहे हैं आधार से पैसा निकलवाने। आगे से यू टर्न लेके हम निकलने वाले हैं अमौसी की तरफ। ये मैंने खींच दी स्कूटी को 80 की स्पीड तक। आगे चल रहा था रोड का कंस्ट्रक्शन, तो मुझे करना पड़ा स्लो।
आ गए हम नादरगंज क्रॉसिंग के पास। यहाँ लगता है आम का बाज़ार। यहाँ रोड क्रॉसिंग की वजह से होती है थोड़ी सी भीड़। मेरे लेफ्ट में है होंडा और रॉयल एनफील्ड का शोरूम। आ गए हम अमौसी मेट्रो स्टेशन। अब निकलवाते हैं आधार से पैसे। सर्वर सही नहीं था तो पैसे निकले नहीं और हम निकल दिए अपने घर की तरफ। हेलमेट से आवाज़ अच्छी आई नहीं, ख़राब आई, तो मैं कर रहा हूँ वॉइस ओवर। गाइस आप सोच रहे होंगे इसका तो डेली का यही रोना हो गया है, पर इसमें गाइस मेरी गलती नहीं है। मैं सारी कोशिश करता रहता हूँ पर आवाज़ सही नहीं होती तो मुझे करना पड़ता है वॉइस ओवर। हम पहुँच गए अब एयरपोर्ट बाउंड्री के पीछे कानपुर रोड पे। इस बार मैंने ज़्यादा नहीं खींचा, बस 60 की स्पीड तक ले गया स्कूटी को। यहाँ से लूँगा मैं टर्न घर की तरफ। आ गया मैं अपने घर वाली गली में। दोनों साइड भरा पानी। स्कूटी को कर दिया अंदर खड़ी। हम आ गए छत पे। तो गाइस मैं आ चुका हूँ वापस अपने रूम पे, देख सकते हैं मैं इसी पॉइंट से वीडियो शूट करता हूँ। तो आ गया हूँ रूम पे और बहुत ही शॉर्ट जर्नी रही आज हमारी। ये जो 2 काम के लिए हम निकले तो वो दोनों काम नहीं हो पाए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सबके साथ शेयर भी कर दीजिएगा और बने रहिए अनुज ब्लॉग के साथ। और इसी तरह के ब्लॉग्स देखने के लिए आप मुझे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर हम मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।